सरस्वती महाभागे विद्या कमला लोचने विश्वरूपे विशालाक्षी विद्यम देहि नमोस्तुते। ओ ग्रेट गॉडेस सरस्वती, द मोस्ट ऑस्पिशियस गॉडेस ऑफ नॉलेज विद लोटस लाइक आईज एंड एम्बॉडीमेंट ऑफ नॉलेज टेकिंग द फॉर्म ऑफ द होल यूनिवर्स, आई रिक्वेस्ट यू टू शेयर मी विद ऑल द पास एंड ग्लोरीज ऑफ ऑल द विजडम दैट एग्जिस्ट। गुड मॉर्निंग एवरीवन, I, Yashika Barthwal, BBA LLB SEM 4, extend a very warm welcome to our honorable chief guest, worthy members of the executive board, most prized teachers, and a valued audience on behalf of Chanakya Law College, which has clubbed all of us for this special lecture. The success of any event is determined by the inspiring presence of a great personality who lends a charm to the occasion, and we are extremely privileged to extend a hearty welcome to our chief guest of the day, Sri Vishal Mishra sir. Back in 1922, Robert Frost once quoted, "The woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep. And miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep." And while giving assent to his words, I consider it my privilege to introduce a chief guest for the day, Sri Vishal Mishra sir. Sir, you are an IAS of the 2018 batch with All India Rank 49, Uttarakhand cadre with sociology as a subject, and currently posted as Chief Development Officer in District Udham Singh Nagar since July 2022. You are a civil engineer by profession who pursued BTech from HBIT Kanpur in 2012. Later in 2014, you completed your MTech from the Indian Institute of Technology, Kanpur, in Water Resources Engineering. We are all aware of the Kosi River project, which was one successful river rejuvenation project in Uttarakhand, and everyone would be fascinated to know that Sri Vishal Mishra sir was closely involved with this. Sir's first posting was in Almora. Then from August 2020 to September 2021, he was posted as SDM in Rudrapur. He also served as MNA in Rudrapur Nagar Nigam District, Udham Singh Nagar. During his current posting as CDO in Udham Singh Nagar, he is working extensively on the ponds rejuvenation program in District Udham Singh Nagar. Sir, your presence is indeed very encouraging and inspiring, and Chanakya family is humbled and honored by your kind gesture for consenting to be the chief guest of the day. To honor your presence, I would like to request the managing director of a college to felicitate you with a shawl and present you a plant as a token of love. Thank you, everyone. I would now request a man whose unmatched stature as an academician is vied for by his concerts and his immense support to all of us, the managing director of a college, Sri Ravindra Singh Bisht sir, to deliver a note to officially welcome our chief guest. धन्यवाद यासिका। आज के इस विशेष कार्यक्रम में उपस्थित माननीय मुख्य अतिथि श्री विशाल मिश्रा जी, मुख्य विकास अधिकारी उधम सिंह नगर, और मेरे सम्मानित शिक्षकगण और प्यारे छात्र छात्राओं, आज इस अवसर पर मैं चाणक्य लॉ कॉलेज परिवार की तरफ से अपने मुख्य अतिथि जी का हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज के इस प्रोग्राम में मुझे विशाल
मिश्रा जी के स्वागत करते हुए अत्यंत खुशी है और मैं सर का हृदय की गहराइयों से सर का आभार व्यक्त करता हूं कि मेरे एक निवेदन पे उन्होंने सर इसको स्वीकार किया और बच्चों के बीच आने में अपनी सहमति प्रदान की। जैसे कि आपको पता है सर एक IAS ऑफिसर हैं, भारत की सर्वोच्च प्रशासनिक सेवा में अपनी सेवाएं दे रहे हैं और हर छात्र का यह सपना होता है कि वो इस प्रशासनिक सेवा को पास करे और ये एक ऐसा सपना है जो कि छात्र को खुली आंखों से देखना है और जिसमें छात्र को निरंतर कठोर परिश्रम की प्रतिष्ठा को स्थापित करना होता है। तो इस सपने को आज हमारे सामने मूर्त रूप में आए हैं श्री विशाल मिश्रा जी, जिन्होंने इस अपने सपने को साकार किया, कड़ी मेहनत के साथ इस परीक्षा में पास हुए और ऑल इंडिया रैंक 49th आपने प्राप्त किया, जिसमें आपको उत्तराखंड कैडर मिला है। और जैसा कि आपको बताया गया कि पहली पोस्टिंग आपकी अल्मोड़ा में रही और कोसी रिवर प्रबंधन में आपका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। अल्मोड़ा में पानी की बहुत किल्लत है, मेरा होम डिस्ट्रिक्ट भी अल्मोड़ा है और मैं भली भांति वहाँ से परिचित हूँ पानी की कमी से, उसको आपने बहुत अच्छे तरीके से मैनेज किया है। तो जैसा कि समय की इम्पोर्टेंस को समझते हुए आज के हमारे मुख्य अतिथि जो कि एक महान व्यक्तित्व के धनी भी हैं और आपको लगेगा मुझे अवसर मिला कि बहुत कम समय में मैं सर के करीब रहा और मुझे जानने का अवसर मिला सर के व्यक्तित्व को जानने का, और मैं चाहूँगा कि सर अपने प्रशासनिक अनुभव और अपना उच्च शैक्षणिक ज्ञान को हमारे बच्चों के साथ अनुभव शेयर करेंगे और मुझे अपने बच्चों से भी यह अपेक्षा है कि सर के जो अनुभव और जो उनका ज्ञान वर्धक बातें होंगी आपको भविष्य के लिए बहुत लाभकारी रहेगी। और आज का ये विशेष दिन आपके जीवन का एक विशेष यादगार दिन बनेगा। इसी के साथ मैं अपने मुख्य अतिथि का फिर से स्वागत करता हूँ। थैंक यू। सबसे पहले मैं इस कॉलेज का और यहाँ के डायरेक्टर सर बीस जी का धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मुझे ये अवसर दिया कि मैं आज आप लोगों से इंटरेक्ट कर पा रहा हूँ। और ये एक प्रकार का इंटरेक्शन नहीं है, एक प्रकार का डिस्कशन है। पहले हम बोलेंगे, फिर आप पूछेंगे, तो इट्स लाइक अ डायलॉग, मोनोलॉग नहीं है कि हम बोलेंगे आप सुनेंगे और चले जाएंगे। पहले हम आपको कुछ बताएंगे, कुछ शेयर करेंगे अपने एक्सपीरियंस। पर्पस क्या है, मतलब हम क्यों आए हैं। पर्पस ये नहीं है कि आप सभी लोग IAS की तैयारी करें और IAS ही बने। पर्पस ये है कि आप लोग जो बनना चाहते हैं वो बने। किसी को IAS बनना है तो IAS बने, किसी को अच्छा लॉयर बनना है तो लॉयर बने, किसी को जुडिशरी में जाना है तो जुडिशरी बने। अब हम आपको अपना एक्सपीरियंस ये बताएंगे कि भाई हमने ये जर्नी जो एक साधारण से परिवार से निकल करके स्टेप बाय स्टेप जो जर्नी हमने अपनी कवर करी, तो हमने क्या किया, क्या नहीं किया, क्या हमें करना चाहिए था, क्या हमारी गलतियां रहीं, उसके बारे में अगर हम आपसे शेयर करेंगे तो पहला फ़ायदा ये होगा कि आपको ये पता चलेगा कि क्या हमें नहीं करना चाहिए था। या जब आपको पता चलेगा कि कोई एक
दूसरा व्यक्ति भी है जो बहुत ही साधारण परिवार से निकला है और वो अचीव कर सकता है, तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ हम भी कर सकते हैं। तो इस पूरे डायलॉग को, इस पूरी डिस्कशन को मैंने तीन भागों में बांटा है। पहला तो मैं अपनी जर्नी के बारे में आपको 5 से 7 मिनट में बता दूंगा एक ब्रीफ, कि मैं क्या क्या गलतियाँ की, कैसे हुआ। तो आप में से जो लोग यूपीएससी में इंटरेस्टेड होंगे उनको डाउट्स भी आएंगे, वो अपना पूछ सकते हैं अंत में। सेकेंड पार्ट है इन जनरल, अगर आपको किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करनी है कि आपको क्या करना चाहिए, मतलब एग्जैक्टली ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल बुक नहीं है कि यही करना है, बट यू कैन टेक एन आइडियाज़। हमारे इस एक्सपीरियंस है कि हमको पढ़ाई करते वक्त इन चीज़ों का ध्यान देना है, इन चीज़ों का ध्यान कैसे रखना है, किन चीज़ों को इग्नोर करना है। एंड द थर्ड एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज अ लाइफ मैनेजमेंट स्किल, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और शायद हम सभी लोग जानते हैं कि अभी भी लाइफ मैनेजमेंट के बारे में अभी इतनी ज़्यादा हमारे देश में डिस्कशन नहीं होता है। वी आर हैविंग मोर डिस्कशन रिगार्डिंग कि किस सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना है, कौन सी नौकरी करनी है, इस पर तो बहुत डिस्कशन है, बट इस पर बहुत ज़्यादा डिस्कशन नहीं हो पाता है कि लाइफ को कैसे मैनेज करना है। उसको मैनेज करने में कितना रोल साइकोलॉजी का है, कितना आपकी अपनी समझ का है, सोशियोलॉजी का है, उसके बारे में हम, टेक्नोलॉजी का है, इसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे अंत में। तो द फर्स्ट पार्ट, सो आपको पता है मैंने सिविल इंजीनियरिंग में बीटेक किया। बीटेक के एंड में मुझे लगा कि आई वांट टू बी अ प्रोफेसर, मुझे प्रोफेसर बनना चाहिए। तो प्रोफेसर के लिए फिर मैंने एक एग्ज़ाम होता है गेट, ग्रेजुएट एप्टीट्यूड टेस्ट फॉर इंजीनियरिंग, वो दिया। गेट के थ्रू हम विभिन्न IITs में अपना पोस्ट ग्रेजुएट करने के लिए जा सकते हैं। तो लकली मैं सक्सेसफुल रहा और मुझे IIT कानपुर मिल गया। वहाँ मैंने वाटर रिसोर्सेज में MTech किया। वाटर रिसोर्सेज में जो मेरा 2 साल का अनुभव रहा IIT कानपुर में, वो काफ़ी लाइफ चेंजिंग रहा। मतलब उस इंस्टीट्यूट में काफ़ी अच्छे से पढ़ाया भी हमको और बहुत हमने मेहनत करी, लेकिन मुझे अंत में लगा कि शायद मैं अगर प्रोफेसर बन जाऊँगा तो शायद उतना अच्छा डिलीवर नहीं कर पाऊँगा, और मेरा इंटरेस्ट फिर सिविल सर्विसेज की तरफ आया। तो एट द एंड ऑफ द MTech डिग्री कंप्लीट होने के बाद 2014 में मैंने सिविल्स की तैयारी शुरू की। आई वेंट टू दिल्ली, वहाँ मैंने बाजीराम एंड रवि में या अन्य जो भी इंस्टीट्यूट थे वहाँ मैंने पढ़ाई करी और फर्स्ट अटैम्प्ट दिया 2015 में। इंटरव्यू तक तो पहुँचा और फिर नहीं हुआ। सेकेंड अटैम्प्ट दिया, सेकेंड अटैम्प्ट वॉज माई बेस्ट अटैम्प्ट। उसमें मैंने काफ़ी चीज़ों को इम्प्रूव किया और मुझे लग रहा था कि मेरा हो जाएगा और आई विल बी सिलेक्टेड। रैंक थोड़ी ऊपर नीचे हो सकती है, बट आई विल एटलीस्ट आई विल गेट अ जॉब, क्योंकि उस टाइम तो यही रहता है कि एक जॉब लग जाए, आप इतनी तैयारी कर रहे हैं तो उसको किसी मुकाम तक पहुँचाना बहुत ज़रूरी था। लेकिन जब सेकेंड अटैम्प्ट में नहीं हुआ तो मुझे लगा कि मतलब शायद सेकेंड अटैम्प्ट में मैं इंटरव्यू तक पहुँचा, ऐसा नहीं था। लेकिन अगेन जब इंटरव्यू में नहीं हुआ उस दिन मुझे लगा कि दैट वाज 31 मई 2017, आई स्टिल रिमेंबर द डेट। तो 31 मई 2017 को जब रिज़ल्ट आया तो मुझे लगा कि मतलब शायद मैं गलत फील्ड में आ गया हूँ, मुझे तैयारी नहीं करनी चाहिए थी और बार बार इंटरव्यू तक पहुँच रहा हूँ, नहीं हो रहा है, 3 साल निकल गए मेरे तैयारी करते हुए, तो मुझे छोड़ देना चाहिए, चेंज कर देना चाहिए अपना फील्ड। देन माई एल्डर ब्रदर, उन्होंने कहा कि मोटिवेट किया कि ऐसी कोई बात नहीं है, नहीं हो रहा है तो एक अटेम्प्ट और दे लो और इसके बाद देखना क्या होता है। तो जैसे तैसे आप अपने आप को समेट करके हमने दोबारा से तैयारी शुरू करी एंड रिजल्ट आने के 15 दिन बाद ही अगला प्रीलिम्स था। 18 जून को प्रीलिम्स था, तो 15-16 दिन बाद नेक्स्ट एग्ज़ाम था। खैर समाओ हमने एग्ज़ाम दिया, प्रीलिम्स भी और ख़राब हो गया, उसके बाद तो लगा अब तो बिल्कुल ही नहीं आना चाहिए था, बट समाओ आई मैनेज टू पास दी प्रीलिम्स। उस बार मुझे लगा कि मैंने मतलब बहुत मार्जिन से पास किया था। फिर उसके बाद मैंने कहा कि मुझे एक मौका और मिला है, मुझे फिर से तैयारी मतलब मेंस की अच्छे से करनी चाहिए। देन आई अपीयर्ड फॉर मेंस, देन इंटरव्यू एंड फाइनली क्लियर द एग्ज़ाम 2018 में। क्लियर करने के बाद फिर हम लोगों की ट्रेनिंग होती है, 2 साल की ट्रेनिंग होती है, 1 साल हमारी मसूरी में ट्रेनिंग होती है, 1 साल डिस्ट्रिक्ट ट्रेनिंग होती है, 1 साल 1 ईयर इज़ ए थियोरटिकल, 1 ईयर इज़ प्रैक्टिकल। प्रैक्टिकल में हमको डिफरेंट टाइप ऑफ फील्ड असाइनमेंट दिए जाते हैं, मतलब हम हर पोस्ट पर रहते हैं, तहसीलदार भी रहते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर भी रहते हैं, और भी जितने भी अन्य विभाग हैं सभी विभागों में हमारी ट्रेनिंग होती है टू गेट एन एक्सपोजर। तो मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट सोशियोलॉजी था,
डिस्पाइट बीइंग कि मैं सिविल इंजीनियर था, पोस्ट ग्रेजुएट था आईआईटी कानपुर से, फिर भी मैंने सिविल इंजीनियरिंग को नहीं लिया, क्योंकि किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए आपको इमोशनल नहीं होना चाहिए कि मेरा लॉ सब्जेक्ट है तो मैं लॉ ही लूँगा, या मैं सोशियोलॉजी में एमए हूँ तो मैं सोशियोलॉजी ही लूँगा, या मैं वाटर रिसोर्सेज में एमटेक हूँ तो मैं सिविल इंजीनियरिंग लूँगा। आपको ये देखना है कि वो एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए उस आपको कौन सा सब्जेक्ट हेल्पफुल रहेगा। तो आई ट्राइड कि मैंने कई सब्जेक्ट पढ़े शुरू में, कैसे ऑप्शन सब्जेक्ट चूज़ किया, जो लोग यहाँ तैयारी कर रहे होंगे उनको आइडिया होगा कि सबसे मुश्किल काम है सिविल सर्विसेज में ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज़ करना, बिकॉज यू हैव ए वाइड वेराइटी। आप लॉ के हैं तो कोई बाउंडेशन नहीं है कि आप लॉ ही करें, आप कोई दूसरा सब्जेक्ट ले सकते हैं। देन आई स्टार्टेड सर्चिंग द सब्जेक्ट्स, ज्योग्राफी लिया तो ज्योग्राफी में मुझे पहाड़ वगैरह याद नहीं होते थे, नदियाँ वगैरह समझ नहीं आती थी, कहाँ से निकल रही हैं, कहाँ जा रही हैं। डिस्पाइट मींग मैं वाटर रिसोर्स इंजीनियर था, बट मुझे वो सब समझ नहीं आता था, तो फिर मैंने उसको छोड़ दिया। फिर साइकोलॉजी लिया, वो कम समझ आया। पॉलिटिकल साइंस पढ़ा थोड़ा सा, वो भी नहीं समझ आया। फिर सोशियोलॉजी लगा कि दिस सब्जेक्ट इज़ वेरी गुड सब्जेक्ट, इसमें वही सारी चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं जिसका हम हिस्सा हैं, फैमिली, मैरिज, किनशिप, क्लास, लेबर, इस तरीके के सब्जेक्ट हैं जिनको हम हर दिन देखते हैं। तो उसमें थोड़ा सा इंटरेस्ट हुआ कि जिनको हम देखते हैं, जिनका हम हिस्सा हैं, उसको थ्योरी में पढ़ के कैसा लगेगा, कैसे उसको डिफाइन करते हैं, किस उस पर क्या स्टडीज़ हुई हैं। जैसे मैरिजेस के ऊपर अक्रॉस इंडिया बहुत डिफरेंट तरीके की स्टडीज़ हुई हैं। नॉर्दर्न इंडिया की मैरिजेस सदर्न इंडिया से अलग हैं, इंडियन कॉन्टिनेंट की मैरिज अफ्रीकन से अलग हैं। तो इट गिव्स यू अ एटीट्यूड, आपको एक ऐसा एटीट्यूड मिलता है कि आप सेम चीज़ जिसका आप हिस्सा हैं, सेम इवेंट जिसका आप हिस्सा हैं, उसको आप मल्टीपल डायरेक्शन से देख सकते हैं। हम सभी लोगों ने बचपन से मैरिजेस होती देखा है, कल्चर देखा है, लेकिन जब हम उसको पढ़ते हैं कि किसी आदिवासी ट्राइब में कहीं सिंपल सोसाइटी में एक पेड़ के चारों तरफ घूम लेने से उनकी शादी हो जाती है, कहीं एक पत्ते को तोड़ देते हैं उससे उनका डिवोर्स हो जाता है, दे हैव देयर ओन रूल्स एंड रेगुलेशंस, वो अपने हिसाब से चलते हैं, दे आर वेरी सिंपल सोसाइटी एंड दैट्स वेरी गुड। तो जब हमने ये सब पढ़ा तो काफ़ी इंटरेस्ट क्रिएट हुआ कि इस पर हमें पढ़ना चाहिए। तो हमने सोशियोलॉजी सब्जेक्ट लिया एंड इट हेल्प मी इन जर्नल स्टडीज़, ऐसे सभी जगह हमको उसमें काफ़ी मदद मिली। इंटरव्यू में भी काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सोशियोलॉजी, जैसे आपका जो भी सब्जेक्ट होगा उससे क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे, पर मेरे साथ उल्टा हुआ। फर्स्ट एंड सेकंड इंटरव्यू में सोशियोलॉजी से ज़्यादा सब्जेक्ट क्वेश्चन पूछे गए, जो कि मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट था, लेकिन थर्ड इंटरव्यू में मेरे साथ क्या हुआ कि सारे के सारे क्वेश्चन सिविल इंजीनियरिंग से पूछे गए। एंड डिस्पाइट बीइंग कि मुझे मतलब 4 साल हो चुके थे सिविल इंजीनियरिंग को छोड़े हुए और मुझे कुछ याद नहीं था, मेरा सब्जेक्ट भी नहीं था, एंड फॉर एवरी क्वेश्चन आई वाज रिप्लाइंग कि सॉरी सर आई एम नॉट एबल टू रिकॉल इट, सॉरी सर आई डोंट नो, बट स्टिल द सर वाज सेइंग कि सो यू आर ए सिविल इंजीनियर, नॉट टेल दिस। तो इंटरव्यू में मतलब अगर 45 मिनट मेरा इंटरव्यू चला होगा, 45 मिनट्स, उसमें 30 क्वेश्चन पूछे गए होंगे, उसमें से 20 क्वेश्चन जो है सिविल इंजीनियरिंग पर थे। एंड फ्रॉम स्टार्टिंग टू द एंड ऑफ द इंटरव्यू मैं मतलब परेशान ही रहा कि मेरे को यही आया, मेरे को नहीं आता सर। बट ये था कि मतलब आपको ब्लफ नहीं करना है, आपको गेस नहीं करना है, आपको झूठ नहीं बोलना है। आपने हमने ऑनेस्टली से कहा सर हमको नहीं आता है, 4 साल हो चुके हैं, हम भूल चुके हैं। सोशियोलॉजी से उन्होंने नहीं पूछा कुछ भी, और अगेन इंटरव्यू वॉज नॉट वेरी गुड और एवरेज नंबर मिले, बट समहाउ दिस टाइम आई गॉट सेलेक्टेड बिकॉज आई वर्क हार्ड इन मेन्स। मेन्स मैंने काफ़ी मेहनत की थी, उसमें मेरा स्कोर काफ़ी अच्छा था। तो इट वॉज अ मिक्स बैग, मेन्स और इंटरव्यू के मार्क्स जोड़ने के बाद ही फाइनल रैंकिंग बनती है, तो आई गॉट सेलेक्टेड। तो यूपीएससी की जो तैयारी है वो अपने आप में एक, अगर आपने पहले अटेम्प्ट में सक्सेस मिल गया तो अलग स्टोरी है, लेकिन अगर आपको सक्सेस नहीं मिली, आपको फेलियर मिली पहली बार दूसरी बार, वो कहीं ना कहीं आपको इंट्रोस्पेक्शन के लिए मजबूर करती है। आप सोचते हो कि हमने ऐसा क्या गलत किया है कि मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा है, इतना क्लोज आने के बाद नहीं हो रहा है, इंटरव्यू तक पहुंच रहे नहीं हो रहा है। एंड वो जो इंट्रोस्पेक्शन की है कि हम अपने बारे में अपने आप को अवलोकन करते हैं कि हम कहाँ गलत हैं कहाँ सही हैं, तब आप सिर्फ अपनी पढ़ाई के बारे में नहीं करते हो, आप अपनी पर्सनालिटी के बारे में भी करते हो कि मैं ऐसा तो नहीं है कि मेरे एटीट्यूड में कोई प्रॉब्लम है, ऐसा तो नहीं है कि मेरे पर्सनालिटी में कोई ऐसी प्रॉब्लम है जिसके कारण मुझे इंटरव्यू में नंबर कम मिल रहे हैं। तो इस तरीके का जो इंट्रोस्पेक्शन है वो आपके दिमाग को बहुत थॉटफुल बना देता है कि आप चीज़ों को, जो लाइफ की इवेंट है उसको आप मल्टीपल डायरेक्शन से देख पाते हैं, बजाय इसके कि आप जैसा दिख रहा है वैसा ही देखें। आप सभी लोग को मैं वहाँ से दिख रहा हूँ, लेकिन हर किसी का देखने का एंगल अलग अलग है,
और मुझे भी यहाँ हर व्यक्ति अलग अलग एंगल से दिख रहा है। अभी आपकी पोजीशन चेंज कर दी जाएगी तो आपका एंगल भी चेंज हो जाएगा। ये जो सबसे पहली लर्निंग है यूपीएससी में वो यही है कि आप जब तैयारी करते हैं आपको फेलियर मिलता है। अब वो फेलियर हो सकता है फाइनल सिलेक्शन में ना मिले, वो हो सकता है प्रीलिम्स में ना मिले, या हो सकता है आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन किए और उसमें ना मिले। तो वो जो फेलियर है वो कहीं ना कहीं आपको मजबूर करता है ये सोचने के लिए। कहा भी गया है सबसे पहले कि हमें अपने बारे में जानना चाहिए, नो दाई सेल्फ। अपने बारे में जब हम जानेंगे तब हम दूसरे के बारे में बेहतर जान पाएंगे। हमें अगर अपने बारे में नहीं पता है, और यहीं से स्टार्ट होती है जर्नी आपकी एक ऑफिसर बनने की, या मैं यूँ कहूँ एक अच्छे इंसान बनने की। ऑफिसर तो एक ऐसा प्रोफेशनल आपकी आइडेंटिटी है, आप लॉयर बने, आप डॉक्टर बने, आप इंजीनियर बने, आप आईएएस बने, जो भी बने, लेकिन एट फर्स्ट हमारा अपना व्यक्तित्व कैसा है, हमारा अपना नेचर कैसा है, हम कैसे लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, वो इम्पॉर्टेंट है। और वो इंटरेक्शन इस बात पर इम्पॉर्टेंट है कि आपकी समझ कितनी है, और वो समझ इस बात पर डिपेंड करता है कि आपने अपनी लाइफ के अनुभवों से कितना सीखा है। इसलिए यदि आप अपने लाइफ के डेली अनुभवों से बहुत कुछ सीख रहे हैं, जो भी घटनाएं हो रही हैं, वही कहीं ना कहीं आपके व्यक्तित्व का एक आधारशिला बनता है। अभी जब मेरे को एक फेलियर मिली, मैंने इंट्रोस्पेक्शन किया कि ये प्रॉब्लम्स हैं। उस टाइम पर सिर्फ पढ़ाई की प्रॉब्लम नहीं होती, आप अकेले रह रहे हैं, आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, आप सोसाइटी से कटे हुए हैं, आपको हर आदमी पूछता है कि भाई आप तैयारी कर रहे थे क्या हुआ। यू हैव टू फेस दी सोसाइटी ऑल्सो। तो आपको कैसे अपने पेशेंस को, अपने कंपोजर को, अपने व्यक्तित्व में कहीं ऐसा नहीं एकदम ऐसा बिहेवियर नहीं लेके आना है कि हर किसी से झगड़ा कर रहे हैं, चिड़चिड़े हो गए। आपको कंट्रोल, जो आत्मनियंत्रण है, वो वहीं से आता है। आज भी हमारी इस जॉब में बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पर एक थ्रेटनिंग सिचुएशन होती है, जहाँ पर आपको अपना पेशेंस नहीं खोना है। यू आर इन क्राउड, कोई इशू हो गया है, आपको उनको लॉजिकली समझाना है, तो वहाँ पर भी अगर आपने अपना पेशेंस खो दिया, ऐसी परिस्थिति में स्थिति और ख़राब हो जाएगी। एंड अब आप ये समझिए कि ये इम्पोर्टेंट क्यों है। ये इम्पोर्टेंट सिर्फ आपकी जॉब के लिए नहीं है, ये इम्पोर्टेंट आपकी पर्सनल लाइफ के लिए भी है, आपकी फैमिली लाइफ के लिए भी है, सभी जगह है। अगर आपकी पर्सनालिटी ऐसी कि आप हर छोटी सी बात पे पैनिक करते हैं या हर छोटी सी बात पे रिएक्शन देते हैं, इट मींस कि यू आर बाउंड टू फेस क्रिटिसिज्म, यू आर बाउंड टू फेस नेगेटिव रिस्पॉन्सेज फ्रॉम दी अदर्स। अगर आपका हर छोटी बात पे हाइपर रिएक्शन है, इट मींस कि आपको शांत बैठ करके सोचने की ज़रूरत है। दिस इज एंड नाउ दिस गोज टू द लाइफ मैनेजमेंट, जो थर्ड पार्ट है हमने आपसे डिस्कस करना है। ये सारी चीज़ें आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। तो सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि आपको पढ़ाई करनी है तो कैसे करनी है। तो आप कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी करोगे, देर इज़ ए सिलेबस। तो सबसे पहले तो आपको उस एग्ज़ाम के, ये एग्ज़ाम क्या है, एक गेम जैसा है, उसके रूल्स आपको पता होने चाहिए। इफ़ यू वांट टू प्ले क्रिकेट यू नो कि क्या रूल्स हैं। तो आप एग्ज़ाम जो भी प्रिपेयर करना है आपको, चाहे वो HJS हो, चाहे PCSJ हो, चाहे नीट हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि वो एग्ज़ाम की डिमांड क्या है। ये सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम की डिमांड ये है कि यू हैव टू बी वेरी थॉटफुल, यू मस्ट हैव एन एटीट्यूड जिसमें आपके पास एक मल्टी डायमेंशनल अप्रोच हो। किसी इशू को रिजॉल्व करना है तो आपके पास ऐसा नहीं कि बस एक लकीर के फकीर बने हुए, आपको देखना है उस रियलिटी को मल्टीपल एंगल से, और कैसे सभी डिपार्टमेंट्स का कोऑर्डिनेशन लेते हुए आपको उस प्रोजेक्ट को, उस स्कीम को, उस एक्शन को, जो भी आपको मैंडेट दिया है उसको पूरा करना। सेम चीज़ आप जिस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आप समझिए कि उस एग्ज़ाम की डिमांड क्या है। अगर ये सिविल सर्विस का एग्ज़ाम है तो आपकी राइटिंग अच्छी होनी चाहिए। राइटिंग का मतलब राइटिंग स्पीड, राइटिंग का मतलब है कि आपकी क्वालिटी ऑफ जो आप कंटेंट लिख रहे हैं वो। इसके बाद आपकी पर्सनालिटी पॉजिटिव होनी चाहिए, बिकॉज व्हेन पीपल कम टू यू फॉर सम प्रॉब्लम यू मस्ट हैव एक पॉजिटिव ओरिएंटेशन होना चाहिए कि यस दिस कैन बी डन, दिस कैन बी डन। उसको कहने का भी एक तरीका है, उसको समझाने का भी एक तरीका है। आपके पास पेशेंस होना चाहिए। जो आपकी जॉब की रिक्वायरमेंट है वही आपके अंदर होगा, तब आप इजीली सक्सेस पा सकते हैं। तो सबसे पहले आप अपने सिलेबस को समझिए। सिलेबस के बाद आप अपने रिसोर्सेज को आइडेंटिफाई करिए कि किस टॉपिक को कहाँ से पढ़ना है। उसके बाद आप बुक्स आइडेंटिफाई करिए। इंटरनेट है आज के ज़माने में, इंटरनेट से सोर्सेज देखिए। बहुत सी चीज़ें आज के टाइम में ऐसा हो गया है कि आपको डायरेक्ट बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बहुत से अच्छे अच्छे संस्थानों ने, लोगों ने फ्री में इंटरनेट पर डाल रखा है कि उस बुक की समरी डाल रखी है, यू कैन रीड दैट ऑल्सो, आपका समय बचेगा। बट आपको अपने नोट्स खुद ही बनाने पड़ेंगे। एक कहावत है कि आपको स्वर्ग प्राप्ति के लिए मरना पड़ेगा,
वैसे ही है, ऐसा नहीं हो सकता कि कोई आपके लिए सारा काम कर देगा, कोई आपको समझा सकता है, यहाँ पर भी आपको प्रोफेसर्स पढ़ा सकते हैं, लेकिन कुछ काम तो आपको खुद ही करना पड़ेगा, उसके लिए आप किसी की मदद नहीं ले सकते। नोट्स तो आपको खुद ही बनाने पड़ेंगे, मदद तो आप किसी से गाइडेंस ले सकते हो कि सर इसके नोट्स कैसे बनाएं। नोट्स बनाने में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप किसी बुक को पहली बार पढ़ते हैं तब उस टाइम नोट्स नहीं बनाने चाहिए, क्योंकि उस टाइम आपको सारी चीज़ें नहीं लगेंगी, आपको लगेगा कि मैं सब कुछ नोट कर लूँ। तो पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार आप उसको पढ़ लीजिए, देन यू विल गेट एन आइडिया। किसी बुक को पढ़ना हो, किसी फेमस ऑथर ने कहा था कि यदि किसी बुक को पढ़ना हो तो आप उसको असल मायने में तब पढ़ते हैं जब आप उसको सेकेंड टाइम पढ़ते हैं। फर्स्ट टाइम में आपको नहीं पता होता है कि पहले चैप्टर में जो लिखा है दैट इज़ कनेक्टेड टू द सेवेंथ चैप्टर, एंड सेवेंथ चैप्टर की बात टेंथ चैप्टर में कनेक्टेड है। जब आप पूरी बुक पढ़ लेते हैं, चाहे आप नॉवल भी पढ़िए, पहली बार में आपको नहीं पता होता, व्हेन यू रीड सेकंड टाइम देन यू गॉट टू नो कि ये पॉइंट यहाँ पर इसलिए मेंशन है क्योंकि ये फर्दर इन सेवेंथ चैप्टर और टेंथ चैप्टर या नॉवल में उस कहानी के भाग में ऐसे कनेक्टेड होगा। तो जब आप सेकेंड टाइम पढ़ते हैं देन यू स्टार्ट गेटिंग अ फीलिंग कि ये इस रियलिटी को कितनी और डायरेक्शन से देखा जा सकता है, ये जो एक्शन है, जो भी हो रहा है, जो भी आप पढ़ रहे हैं, वो कितने और चीज़ों से जुड़ा हुआ है। इसलिए आप सेकंड टाइम, थर्ड टाइम के बाद नोट्स बनाना शुरू करिए, देन यू विल गेट एन आइडिया। आपको पता चल जाएगा कि नोट्स बनाने में हमें क्या क्या रखना है। नोट्स बनाने में तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। आपके नोट्स पॉइंट वाइज होने चाहिए, अगर सारा ही आपने लिख दिया तो फिर नोट्स क्या, फिर किताब से ही पढ़ लेते, फिर क्यों इतना कागज़ और अपना समय, इतना पेन क्यों ख़राब कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो पॉइंट वाइज बनाइए, देन यू मस्ट नो कि क्या पार्ट ऐसा है जो इम्पॉर्टेंट है, क्या पार्ट ऐसा है जो इम्पॉर्टेंट है और आप भूल जाते हैं। कुछ इम्पॉर्टेंट है बट आपको याद है तो ठीक है, फिर तो कोई बात ही नहीं, हमेशा याद रहता है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि आपको समझ तो आती हैं बट यू नीड रिविज़न, तो वो आप अपने नोट्स में लिखिए। और क्या पार्ट डिफ़िकल्ट है जो आप कितना भी पढ़ लो फिर भी आप कन्फ्यूज हो जाते हो, भूल जाते हो, तो नोट्स के तीन पार्ट हैं ये। इन तीनों चीज़ों को देखते हुए आप अपने नोट्स बनाइए कि क्या पार्ट इजी था बट मैं भूल जाता हूँ। इजी है, 2+2=4, फिर भी मैं भूल जाता हूँ, तो वो भी लिखना है। फिर 13 का टेबल है, वो मेरे को नहीं आता है तो मेरे को तो लिखना ही है, हर बार भूल जाता हूँ। तो इस टाइप से आपको अपनी स्ट्रेटजी खुद बनानी है। इसीलिए मैं कहता हूँ मैंने जो नोट्स बनाए हैं वो आपके काम आ सकते हैं लेकिन पूर्णतया काम नहीं आएंगे, क्योंकि मैंने नोट्स अपनी शॉर्ट कमिंग जो SWOT एनालिसिस होती है, स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट, मैंने उसके हिसाब से बनाया है कि मेरे को किस चीज़ से प्रॉब्लम आती है। हो सकता है वो चीज़ आपको इजी लगे जो मेरे को टफ लग रहा है। इसलिए यहाँ पर जो भी प्रोफेसर्स आपको गाइड करते हैं उसको गाइडेंस के तौर पे लीजिए और घर जाकर के खुद जरूर पढ़िए, अपने नोट्स खुद बनाइए, समरी बनाइए। अब जैसे आप सभी लोग लॉ स्ट्रीम से हैं तो यू मस्ट हैव इम्पॉर्टेंट केसेस सब्जेक्ट वाइज। जैसे कोई सेकेंड सेमेस्टर में है तो उसके पास फर्स्ट सेमेस्टर में जो भी सब्जेक्ट पढ़े उसके इंपॉर्टेंट केस लॉज होने चाहिए। आप लोग केस लॉज बोलते हैं ना उसको, तो केस लॉज होने चाहिए। फेमस सारे केसेस आपके पास कंपाइल्ड होने चाहिए। हमने UPSC की तैयारी में भी यही किया, हमें बहुत कम केसेस पढ़ने होते हैं जो पॉलिटी वगैरह में हम पढ़ते थे। इतने सारे केसेस थे कि मैं अक्सर भूल जाता था कि किस केस में क्या बात कही गई है। तो हमने क्या किया, हमने सारे केसेस को कंपाइल कर लिया एक साथ कि कोई भी एक टॉपिक ले लीजिए, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके पहले उसके बाद की क्या, Schedule 9 की क्या सिचुएशन है, Schedule 11, 12 की, जितने भी इस तरीके की चीज़ें हैं इन सबको हमने एक जगह कंपाइल कर लिया। तभी आप कंपेयर कर सकते हैं कि ओके, Case No. 1 और Case No. 2 जिसमें मुझे कन्फ्यूजन होता है, अब आपने उसको अगल बगल रखा और देखा कि यहाँ पर ये सिमिलरिटी है और यहाँ पर इनमें डिफरेंसेज हैं। तो जब आप चीज़ों को अगल बगल रखते हैं तभी आपको क्लियरिटी आती है, अदरवाइज नहीं आएगी। तो आपको अपने पढ़ाई के जितने भी टॉपिक्स हैं उनको फर्दर सब डिवाइड करना होगा कि केस लॉज टॉपिक वाइज बना लूँ, सब्जेक्ट वाइज बना लूँ। अभी आप लोगों का एक सब्जेक्ट विमेन एंड चाइल्ड के ऊपर है, तो अब आप लोगों को पता होना चाहिए कि सारे कितने इंपॉर्टेंट एक्ट्स हैं जो विमेन के ऊपर हैं, कितने चिल्ड्रन से रिलेटेड हैं, फिर उनके ऊपर इंपॉर्टेंट कौन कौन से जजमेंट आए हैं, विशाखा जजमेंट क्या है, क्यों हुआ, उसके इंपॉर्टेंट 10 पॉइंट, देन वो कैसे एक एक्ट में कन्वर्ट हुआ। इसका अगर UPSC में तो नहीं पूछते ज़्यादा, इंडिया के बाहर में केस लॉज के रिस्पेक्ट में आप लोगों को तो बाहर के केस लॉज भी पढ़ने पड़ते हैं। तो इस तरीके से आप अपने नोट्स को ऐसे बनाइए ताकि वो आपके अपने नोट्स हों, आप समझ सकें। एग्ज़ाम के पहले आपको पता होना चाहिए कि ये पार्ट मेरा कमज़ोर है, इसको मुझे पहले पढ़ना है। बुक्स में तो आप ढूंढते रह जाओगे, कितना भी अंडरलाइन कर लीजिए, कितना भी हाईलाइटर ले लीजिए, हाईलाइटर लेके चलेंगे तो आप पूरी बुक को रंग देंगे, कुछ नहीं बचेगा उसमें। आप अपने नोट्स खुद बनाइए और उसको बार बार रिवाइज़ करिए।
और अब पढ़ाई आपने नोट्स बना लिए, सिलेबस आपने डाउनलोड कर लिया, प्रिंट कर लिया, पढ़ लिया, रिसोर्सेज आइडेंटिफाई कर लिए, बुक्स पढ़ ली, बुक्स पढ़ने के बाद आपने नोट्स बना लिए। नाउ यू मस्ट हैव, एक होता है अध्ययन जिसे हम लोग नॉर्मली करते हैं और एक होता है अनुशीलन। हिंदी है थोड़ी सी डिफिकल्ट, इंग्लिश मुझे इसका नहीं आता। अनुशीलन में क्या होता है कि यू क्लोज योर आइज एंड यू स्टार्ट फीलिंग द थिंग्स। अगर आपने कोई भी लॉ पढ़ा, आपने कोई भी स्टडी, कुछ भी सब्जेक्ट पढ़ा, आप आंखें बंद करिए और सोचिए उसके बारे में कि कितना आपको याद रह गया है या व्हाट एग्जैक्टली इट फील्स। हमने सोशियोलॉजी में बहुत सारे थिंकर्स पढ़े, कार्ल मार्क्स पढ़ा, मैक्स वेबर पढ़ा। अभी आप मेरे से पूछेंगे तो मैं एग्जैक्ट वर्ड नहीं बता सकता उन्होंने क्या कहा, बट एटलीस्ट आई कैन टेल यू द फीलिंग्स दे हैव, उन्होंने किस भावना से। जैसे कार्ल मार्क्स ने रिलीजन को ज़्यादातर निगेटिव ही कहा है कि रिलीजन इज द ओपियम ऑफ द मासेस, बट एमाइल डोर्खाइम ने जो है वो रिलीजन की फंक्शनैलिटी को बताया है। तो हमें फीलिंग्स पता होनी चाहिए कि एग्जैक्टली क्या है, ताकि अगर कोई आपसे पूछ सके तो आपके पास अपना एक ओपिनियन होगा। ओपिनियन कब बनेगा? जब आप उसके बारे में सोचेंगे। सिर्फ रट लेने से तो ओपिनियन नहीं बनता है, जब आप डिफरेंट चीज़ों को पढ़ेंगे। एक रिलीजन एक ऐसा कंसेप्ट है जिसको हमने 10 अलग अलग एंगल से पढ़ा और 10वीं बार पढ़ने के बाद ये लगा कि जो भी ये थिंकर कह रहा है सारा सही है। हर बार हम उससे कन्विंस हो जाते थे कि ये तो बिल्कुल सही कह रहा है, कोई कह रहा बहुत अच्छा है, कोई कह रहा बहुत खराब है। बट एट द एंड ऑफ द डे हमें अपना ओपिनियन बनाना है, हमें अपने उसके बारे में सोचना है कि क्या अच्छा है क्या खराब है। वो हमें तभी आएगा जब हम अपना लॉजिकल माइंड को अप्लाई करेंगे। तो नोट्स मेकिंग से लेकर के ये जो आखिरी वाला जो स्टेप है ना, ये सबसे डिफिकल्ट है, क्योंकि इंसान को लगता है मुझे सब याद हो गया है, मैंने नोट्स बना लिए हैं, मैं आंसर अच्छा परफॉर्म कर रहा हूँ, और वो यहीं रुक जाता है। लेकिन असली कहानी यहाँ से शुरू होती है कि आपकी परमानेंट मेमोरी में क्या सेटल है। ये परमानेंट मेमोरी मैं आज भी बता रहा हूँ, मैं पिछले 4 साल से तो टच में नहीं हूँ सिविल्स के, लेकिन स्टिल याद है। इसलिए याद है क्योंकि 4 साल पढ़ा, और इसलिए भी याद है क्योंकि हमने उसको फील किया। पढ़ने के साथ साथ आपको महसूस भी करना पड़ेगा। महसूस करने से मेरा तात्पर्य ये है कि मान लीजिए आपने सीरीज ऑफ लॉज पढ़े, पहले ये लॉ आया, फिर ये आया, फिर कहर सिंह, जो भी आया आपने, अब आप कन्फ्यूज हो जा रहे हो किसमें क्या जजमेंट आया है। तो यू स्टार्ट, क्लोज योर आइज, स्टार्ट फीलिंग, विजुलाइज करना शुरू करिए। आपके मेंटल स्पेस में चीज़ें ऑटोमेटिक ब्लॉक्स की तरह सेव होने लगेंगी व्हेन यू स्टार्टेड फीलिंग द थिंग्स कि कैसे हो रहा है। कि एक जज साहब बैठे हैं, उन्होंने ये बेसिक स्ट्रक्चर के ऊपर कहा, 1973 था, जो भी है। तो एक बार आपने फील कर लिया, उसके बाद वो चीज़ें आपको काफ़ी हद तक याद हो जाती हैं। फिर आपको रिविजन की कम जरूरत पड़ती है। यू कैन स्पीक एक्सटेम्पोर, आपसे डायरेक्टली अभी मैं किसी से बुला के पूछूं तो लोग बता सकते हैं जिन्होंने इस केस लॉ को अच्छे से पढ़ा होगा। तो ये आपके नोट्स मेकिंग है। अब आज के टाइम में नोट्स मेकिंग में और पढ़ाई में सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो है टेक्नोलॉजी, और सबसे बड़ी मदद भी आपकी टेक्नोलॉजी है। अब टेक्नोलॉजी एक ऐसी चीज़ है जिसका हमें प्रयोग करना है, हम भी करते हैं, आप लोग भी कर रहे हैं, सभी लोग कर रहे हैं, बट ये हमारा अपना लॉजिकल माइंड होना चाहिए कि हम कितना कितना उसका सही यूज़ करें और कितना उसके यूज़ को कम कर सकें। क्योंकि देखिए अभी जो टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं इसके इफ़ेक्ट हमें अभी नहीं पता है, लेटर ऑन हो सकता है हमें पता चले। ऐसी परिस्थिति में हमें ये समझना चाहिए कि क्या ज़रूरी है क्या ज़रूरी नहीं है। जैसे इफ़ यू ट्राई टू सर्च मी ऑन फेसबुक, मैं आपको नहीं मिलूँगा, मेरा कोई भी सोशल मीडिया अकाउंट नहीं है, पहले थे अब नहीं है, क्योंकि मेरा ऑलरेडी अपना जॉब रिलेटेड इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी से इंटरेक्शन होता है। तो आई ट्राई टू कट इट डाउन कि भाई अब वहाँ मैं अपना टाइम नहीं ख़राब कर सकता, क्योंकि ऑलरेडी मैं पूरे दिन सॉफ्ट कॉपी में बहुत कुछ पढ़ते रहते हैं, लेटर्स आ रहे हैं, नोटिफिकेशन आ रहे हैं, प्रिंट करके भी पढ़ रहे हैं, कॉल्स भी अटेंड कर रहे हैं। ऐसी परिस्थिति में कॉल आ गया, देखो। तो ऐसी परिस्थिति में आपको जो है ये इंश्योर करना है कि आपकी लाइफ में जो फालतू की है, जो रिडंडेंट है, उसको हटा देना है, जो काम का है वही करना है। अब आपके यहाँ तो बहुत सारे रिसर्च पेपर पढ़ने होते हैं, बहुत कुछ पढ़ना होता है, बहुत सारे केस लॉस पढ़ने हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, हर दिन कुछ नया आ रहा है। ऐसी परिस्थिति में जितना आप सॉफ्ट कॉपी में पढ़ सकते हैं पढ़िए, और जो सॉफ्ट कॉपी को पढ़ने में आप टेक्नोलॉजी के साथ अपना समय गुजार रहे हैं उसको आप बाकी जगह से कट डाउन करिए। या जो लोग यहाँ डाइटिंग फॉलो करते होंगे वो किसी दिन अगर बाहर का खा लेते हैं तो 2 दिन थोड़ा अपना कंट्रोल करते हैं, जस्ट लाइक दैट। ये भी आपकी डाइट है, ये मेंटल डाइट है। अगर आपने 3 दिन बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी को यूज़ किया है तो लेट इट कट इट डाउन फॉर द 1 डे कि मुझे अब नहीं करना, और कुछ चीज़ों को तो परमानेंटली हटा दीजिए अगर आप हटा सकते हैं, अगर आप एडिक्टेड नहीं हैं। और विश्वास मानिए,
कोई भी व्यक्ति यूं ही महान नहीं बनता है। मतलब जितने भी महान पर्सनालिटी हम लोगों ने अपनी लाइफ में देखी हैं, उन सभी लोगों ने किसी ना किसी तरीके का त्याग किया है। आपके पेरेंट्स ने भी बहुत सारा त्याग किया होगा, हमारे पेरेंट्स ने भी बहुत सारा किया, तब जाकर के हम बन पाए। तो वो जो त्याग है वही इंसान को, मतलब आपको थोड़ा अजीब लगेगा लेकिन त्याग ही इंसान को मजबूत बनाता है, और वही उसको एक आत्मबल देता है कि मैं ये, अगर ये चीज़ छोड़ सकता हूँ तो मैं वो भी छोड़ सकता हूँ, और अगर मैं ये कर सकता हूँ तो मैं वो भी कर सकता हूँ। तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा, अपनी प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेंगी। और लाइफ को चलाने के लिए आप रेंडमली नहीं चल सकते, सुबह उठे अपना नहा धो के कॉलेज आ गए और इसके बाद फिर क्लास अटेंड की फिर चले गए। यू मस्ट हैव सम प्लान फॉर ईच डे। अगर आप प्लानिंग नहीं करेंगे तो विश्वास मानिए आप चलेंगे तो लेकिन पहुंचेंगे कहीं नहीं। किसी ने कहा था कि तेरे बगैर मैं चलता तो हूँ लेकिन पहुंचता कहीं नहीं, तो आप चलेंगे तो लेकिन पहुंचेंगे कहीं नहीं। एक वर्टिकल ऐसे चलना होता है और एक ऐसे भी चलना होता है। मैं यहाँ से यहाँ ऐसे चलता रहूँगा मैं पहुँचूंगा कहीं नहीं, लेकिन मैं यहाँ से वहाँ चलूँगा तो मैं इस छोर से उस छोर पहुँच जाऊँगा। तो आपको प्रयास ये करना है कि आप ऐसे ऐसे ना चलें, ऐसे ऐसे चलें। वो तभी संभव है जब आप एडवांस प्लानिंग करके चलेंगे। हर दिन आप प्लानिंग करिए कि कल मुझे क्या करना है। आज भी मैं सुबह आया हूँ तो पूरी प्लानिंग से आया हूँ कि मुझे 2 बजे ये मीटिंग है, 3 बजे ये है, 10 बजे यहाँ आना है, 1 बजे ये करना है, 5 बजे ये करना है, जितना मेरे हाथ में है। अभी कोई अचानक फ़ोन आ जाएगा, जाना पड़ जाएगा, दैट इज़ सेपरेट थिंग। तो ये भी एक एटीट्यूड है लाइफ में कि आपको पता होना चाहिए व्हाट यू हैव एंड व्हाट यू कैन डू इन एवरी सिचुएशन। आपके पास सब कुछ नहीं है, चाहे आप व्यक्तिगत स्तर पर देखिए और चाहे आप अपनी प्रोफेशनल कैपेसिटी में देखिए। मैं हर व्यक्ति जो मेरे ऑफिस में आ रहा है मैं उसकी मदद नहीं कर सकता, हमारे पास रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, लेकिन हमारा प्रयास ये होना चाहिए जो सही व्यक्ति है, जो पात्र है, उसको हम मदद कर सकें। अब इंडिविजुअल लेवल पर भी आपका यही है, आपके पास सब कुछ नहीं है। आपके पास हो सकता है गाड़ी नहीं हो, आपको हो सकता है पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जाना पड़ता हो, आपको हो सकता है समय ज़्यादा लगता होगा। अब आप सोचते रहते होगे कि काश मेरे पास अपनी गाड़ी होती तो मेरे पास अपनी बाइक होती तो मैं ऐसे जाता, मेरा टाइम बच जाता, मैं पढ़ लेता। तो आपको सोचना होगा कि यार ये तो मैं कर नहीं सकता, मेरे पास इतने पैसे तो है नहीं कि मैं कार या बाइक लेके चलूँ, तो क्या करूँ मैं। वॉट यू हैव, आपके पास तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट ही ऑप्शन है, एंड वॉट यू कैन डू, तो अब आपको इसमें ढूंढना है। नाउ यहाँ पर आप अपनी टेक्नोलॉजी का सही इस्तेमाल कर सकते हैं। डोंट वॉच वीडियोज ऑन जब आप चल रहे हैं, देयर आर ऑडियो बुक्स, आप आराम से हेडफोन लगा कर ऑडियो बुक सुनते हुए चले जाइए। नाउ दिस इज द कंस्ट्रक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ योर टाइम एंड कंस्ट्रक्टिव इंगेजमेंट ऑफ द माइंड। दो चीज़ें बहुत जरूरी हैं। अगर आपने अपने दिमाग को खुला छोड़ा, अभी मैं आऊँगा साइकोलॉजी के ऊपर, भले ही मैंने UPSC की तैयारी में साइकोलॉजी को छोड़ा लेकिन बाद में मुझे सबसे ज़्यादा मदद साइकोलॉजी से मिली और मैंने इतना इंटरेस्ट क्रिएट किया, मैंने काफ़ी साइकोलॉजी पढ़ी, अभी भी मैं पढ़ता रहता हूँ। तो ये जो है, ये एप्टीट्यूड अगर आपके पास है, वॉट आई हैव इन दिस सिनेरियो एंड वॉट आई कैन डू एट बेस्ट, वर्तमान में मेरी क्या स्थिति है, मेरे पास क्या रिसोर्सेज हैं और उसमें मैं क्या अच्छे से अच्छा कर सकता हूँ, यदि ये आपका एटीट्यूड हो गया तो आप हमेशा बेहतर ही करते जाएंगे। अदरवाइज आपके पास टाइम है, आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट में समय खराब कर ही रहे हैं लेकिन आप बस यही सोच रहे हैं कि यार मेरे पास गाड़ी होती तो मैं शायद इससे जाता तो फिर मैं ये कर लेता, और आपका समय भी खराब हो गया। आपने हर दिन हो सकता है 1 घंटा बर्बाद किया, महीने में 25 घंटे बर्बाद कर दिए, साल में इतने घंटे बर्बाद कर दिए, और इस प्रकार आपका इतना घंटे खराब हो गए। ऐसी परिस्थिति में हो सकता है हर दिन आपका मन ना करे पढ़ने का पब्लिक ट्रांसपोर्ट में, मैं एक एग्जांपल लेके चल रहा हूँ और उसको मल्टीपल डायरेक्शन से आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। हो सकता है महीने में 25 घंटे आप ट्रेवल करते हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट में और आप 2500 दिन यही सोचते रहते हैं या टाइम पास करते हैं उसमें। अब आप शुरुआत करिए ना 1 दिन से, 2 दिन से, अगर आपने 25 घंटे में 10 घंटे भी यूटिलाइज कर लिए तो 10 इज़ फार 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 मोर देन 0। 0 से तो बहुत बड़ी संख्या है 10। 10 घंटे आपने अपनी पढ़ाई के कर लिए, ऑडियो सुनते चले जाइए। आज तो आज के ज़माने में तो हर चीज़ की ऑडियो बुक है, प्ले स्टोर्स हैं। किसी को स्पिरिचुअलिटी में इंटरेस्ट है तो वो वैसा अपना सुनता चला जाए, किसी की हॉबी है तो वो करता चला जाए, कुछ कंस्ट्रक्टिव कर लीजिए। क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट हमारे माइंड की ये नेचर है कि जैसे हर ऑर्गन का अपना काम है वैसे दिमाग का अपना काम है सोचना। आप कुछ मत करो वो तब भी सोचेगा। मैं आपको सारी सुविधाएं दे देता हूँ और एक कमरे में बंद कर देता हूँ कि जब आप बटन दबाओगे तब मैं आपको बर्गर दे दूंगा, जब आप बटन दबाओगे मैं आपको कोल्ड ड्रिंक दे दूंगा, सब कुछ दे देता हूँ। एट द एंड ऑफ द 1 वीक आप खुद ही दरवाजा तोड़ के बाहर आ जाओगे कि मुझे ये सब नहीं चाहिए, मुझे कम दे दो लेकिन मेरे को बाहर आना है। आपका दिमाग
आपका सबसे अच्छा दोस्त और सबसे अच्छा दुश्मन है, ये आपने बहुत जगह पढ़ा होगा, लेकिन दिमाग को डील कैसे करें? एकमात्र ह्यूमन स्पीसीज ऐसी स्पीसीज है जिसके पास ये फैसिलिटी है कि वो उसके पास अपने थॉट के बारे में भी थॉट होता है। कोई समझ पाया मेरी बात को? हमारे पास अपने थॉट के बारे में भी एक थॉट है कि ये थॉट मेरा अच्छा है, ये थॉट मेरा खराब है। हम ये भी सोचते हैं अपने दिमाग में कि हम ये क्यों सोच रहे हैं। हो सकता है आपको किसी से इरिटेशन हो और आप जैसे ही वो सामने आया आपको इरिटेशन शुरू हो गई और फिर आपका दिमाग भी सोचा कि मुझे इरिटेशन क्यों हो रही है। आप इरिटेट भी हो रहे हैं और आप ये भी सोच रहे हैं। अगर आप इस लेवल पर जाकर के अपने दिमाग को पढ़ पा रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप अपने दिमाग को कंट्रोल कर सकते हैं काफ़ी हद तक। आपके पब्लिक लाइफ में जो रिएक्शन हैं वो कंट्रोल्ड हो जाएंगे। बहुत कम ऐसा होता है, हमारे स्टाफ भी बाहर खड़े हैं, कभी अकेले में जाके पूछ लीजिएगा, शायद ही मैंने किसी को कभी डांटा होगा। एक्सट्रीम सिचुएशन में कभी किसी को मैंने बहुत डांटा हो, अदरवाइज कभी नहीं। क्योंकि आई ट्राई टू अंडरस्टैंड द साइकोलॉजी, ये व्यक्ति किस तरीके से काम करता है, इसको क्या चाहिए, इसको छुट्टी चाहिए ना संडे की, ठीक है, इसको सैटरडे चाहिए, कोई बात नहीं। लेकिन सबका मोटिवेशन आपको तभी समझ आएगा जब आप समझने का प्रयास करेंगे, और दूसरे को आप तब समझेंगे जब आप खुद को समझेंगे। अगर आप खुद को नहीं समझ पा रहे हैं तो दूसरे को कतई नहीं समझ सकते। जिस आदमी को खाना बनाना नहीं आता वो आदमी दूसरे को क्या ज्ञान देगा, मेरे को तो नहीं आता। तो कभी कभी हमको बिना नमक का भी खाना रख देते हैं और हम खा लेते हैं, हमको पता ही नहीं चलता है, ऐसी सिचुएशन हो जाती है। जिनको आता है वो बता देते हैं खाते खाते कि साहब इसमें ये कम है, इसको आपने ज़्यादा भून दिया है, हमको तो समझ ही नहीं आता है, अल्टीमेट अनलेस किसी ने बिल्कुल ही उसको मैं आग ना लगा दी, ठीक है। तो ये जो अंडरस्टैंडिंग ऑफ साइकोलॉजी है ना, ये बहुत सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आज देखिए ना कि लगभग सभी जगह रिलेशनशिप, चाहे वो फ्रेंड्स के हों, चाहे वो फैमिलियल हों, चाहे पब्लिक लाइफ हो, सब स्ट्रेंड होते जा रहे हैं। एक्सपेक्टेशन हाई है, रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, अंडरस्टैंडिंग कम है, माइंड इंगेज नहीं है। माइंड इंगेज है फैक्ट्स में कि व्हाट आई हैव रेड ऑन व्हाट्सएप, ओके ये मैंने पढ़ा था, वहाँ पर एक आदमी यहाँ से कूद गया, ऐसा हो गया वैसा हो गया। तो हमारा दिमाग इंगेज है फैक्ट्स में, हमारी मेमोरी ओवरबर्डन है फैक्ट्स से कि हम सब कुछ याद कर लें कि वहाँ पर युगांडा में कौन प्रधानमंत्री है, ये भी याद हो जाए, सब याद हो जाए, कहाँ किसके पास कौन सी गाड़ी है, किस गाड़ी में कितने इंजन है, सब याद हो जाए। विदाउट हैविंग एन क्रिटिकल अप्रोच, एक एनालिटिकल माइंड खत्म होता जा रहा है। एंड इफ़ यू डोंट हैव एनालिटिकल माइंड, आपके साथ प्रॉब्लम यही होगी कि फिर आपका झगड़ा ही होगा, या लोग आपको पसंद नहीं करेंगे, या आप डिस्टर्ब रहेंगे, कुछ ना कुछ तो होगा। तो इफ़ यू वॉन्ट टू हैव अ पीसफुल लाइफ, किसी को नहीं मिलती है, हमारे पास भी नहीं उतनी अच्छी, लेकिन एटलीस्ट आई कैन कंट्रोल माई रिएक्शन। यू डोंट हैव कंट्रोल ओवर योर प्रॉब्लम्स, बट यू हैव कंट्रोल ओवर और सम सॉर्ट ऑफ कंट्रोल ओवर योर रिएक्शंस। रिएक्शंस को समझिए अपने कि हम किस सिचुएशन में कैसे रिएक्ट करते हैं। अब ये सब समझेंगे कैसे, सबसे बड़ा प्रश्न तो ये है कि करें कैसे। सबसे बड़ा प्रश्न ये, कह देना आसान है, करना मुश्किल है। तो सबसे पहला पॉइंट, मेरा पहला सजेशन ये है कि हम पहले तो एक डायरी बनाएं। मेरी पूरी प्रिपरेशन में मेरे पास 4-5 डायरी थी जो इकट्ठा होती गई, और उस डायरी में दो तरीके की डायरी थी, एक वही फैक्चुअल में कि हाँ भाई मेरे को ये चैप्टर पढ़ना है, ये चैप्टर नहीं पढ़ना है, इसका रिवीजन हो गया है, इसके नोट्स तैयार होंगे, दैट इज़ लाइक फैक्चुअल कि हाँ मेरा क्या एक एजेंडा है। सेकेंड डायरी वॉज इन जनरल फॉर द लाइफ, वॉट एवर आई एम फीलिंग। आप हम इस तैयारी में इतने अकेले रहे हैं कि 2.5 साल तक मैं ऐसी जगह रहा जहाँ मुझे कोई जानता ही नहीं था, कोई भी नहीं जानता था, नोबडी इवन नोज माई नेम। और जब मैं वहाँ से निकल गया उसके बाद लोगों को पता चला कि अच्छा यहाँ पे कोई ऐसे रहते थे और ये चले गए। तो अगर आपको इंट्रोस्पेक्ट करना है तो इट इज़ बेस्ट कि आप तो डिस्कशन कर लें, लेकिन यू विल नॉट गेट, ऐसे लोग आपको बहुत कम मिलेंगे जो जिनके साथ आप इस लेवल पर जाके डिस्कशन कर पाएँ, बिकॉज यू हैव सम सॉर्ट ऑफ इनसिक्योरिटी कि यार मैं इतना कुछ डिस्कस कर रहा हूँ, सामने वाला व्यक्ति रिलायबल है कि नहीं है, और हर चीज़ आप कह भी नहीं सकते। इसलिए आपके पास एक डायरी होनी चाहिए इन विच यू कैन राइट योर वॉट एवर थाट्स यू आर ट्रबल्ड विद, जिन भी थाट्स से आपको प्रॉब्लम है, जिन इवेंट से आपको प्रॉब्लम है, सबसे पहले तो अपनी प्रॉब्लम लिखिए। जब हम लिखते हैं, लिखना क्यों कहा गया, हमेशा पुराने ज़माने से कहा गया कि लिखना चाहिए। एक व्यक्ति जो हर दिन कुछ पढ़ता है, हर दिन कुछ लिखता है, वो हर दिन कुछ बढ़ता भी है, इसलिए क्योंकि जब आप लिखते हैं तो आपके थॉट्स जो हैं वो एक सिस्टमेटिक मैनर में आने लगते हैं। व्हेन यू थिंक, आपके थॉट्स रैंडम मैनर में आते हैं, एक पल में आपको थॉट्स कॉलेज का आएगा, अगला थॉट हो सकता है घर का आए, अगला थॉट हो सकता है किसी और का आ जाए, ऐसी परिस्थिति में आपका ओरिएंटेशन टूट जाता है, आप एक थॉट पे लंबे समय तक नहीं टिक पाते हैं। जब आप टिक नहीं पाते हैं तो आप उसको रिजॉल्व भी नहीं कर पाते हैं।
अभी मैं आपको 10 प्रॉब्लम दे दूं एक साथ दे दूं, या मैं आपको 10 बॉल्स दे दूं एक साथ होल्ड करने को दे दूं, तो आप नहीं कर पाओगे, बट वन एट ए टाइम दूं तो आप इजिली मैनेज कर लोगे। तो वेन यू राइट तब ये होता है, तब आपका दिमाग सिस्टमेटिक मैनर में चलता है। ओके पहले मैं ये लिखूंगा, ये वाली प्रॉब्लम मेरे को प्रॉब्लम कर रही है, फिर आप दूसरी लिखोगे, फिर आप तीसरी लिखोगे, देन यू स्टार्ट थिंकिंग कि इस प्रॉब्लम का क्या हल है, क्या मेरे सॉल्यूशंस हैं, क्या मेरे पास रिसोर्सेज हैं, देन यू स्टार्टेड फिगरिंग आउट कि इसकी एनालिसिस कर लेता हूँ। आपके पास 10 समस्याएं हैं, 10 में से आपने 10 की एनालिसिस कर ली, उसमें आपको पता चला कि 5 तो आपके कंट्रोल में ही नहीं है। अभी बारिश मेरे कंट्रोल में नहीं है तो उस बारे में क्या ही कर सकते हैं, बट हमारे कंट्रोल में ये है कि हम अपने अपना जो कॉलेज बैग है उसको इतना ऑर्गेनाइज करके लाएँ कि हाँ भाई उसमें लंच भी होना चाहिए, उसमें छाता भी होना चाहिए, दैट इज़ इन योर हैंड। तो इस तरीके से अगर आप प्लानिंग करके चलेंगे तो मुझे लगता है कि आपकी लाइफ थोड़ी सिंपल हो जाएगी, और फालतू की चीज़ें जिनमें आप इंगेज होते हैं वो कट डाउन हो जाएंगे, एंड यू कैन यूटिलाइज योर मेंटल कैपेसिटी, जो आपके दिमाग की क्षमता है उसको आप बेहतर तरीके से और बहुत फोकस्ड मैनर में यूटिलाइज कर पाएंगे। साइकोलॉजी में सबसे पहला तो यही है कि अपनी साइकोलॉजी को समझिए, क्या चीज़ मुझे परेशान करती है, क्या चीज़ मुझे खुश करती है, किस चीज़ से मैं इरिटेट होता हूँ, किस व्यक्ति से इरिटेट होता हूँ, किस इवेंट से इरिटेट होता हूँ। यदि आपने ये एनालिसिस कर ली तो आप उसका हल भी निकालना शुरू कर दोगे, ठीक है मुझे वहाँ नहीं जाना, मुझे वहाँ ठीक नहीं लगता। आप जा रहे हैं पीयर प्रेशर में जा रहे हैं, फिर वहाँ आपको अच्छा नहीं लग रहा, फिर आपने किसी को कुछ कह दिया, फिर आप घर आके सोच रहे हैं मुझे तो जाना ही नहीं चाहिए था। तो ऐसी परिस्थिति से बचने का तरीका यही है कि जितना आप अपने बारे में जान लें। दूसरा, हमारे जो सोशल इंटरेक्शन है वो इस बात पर निर्भर करते हैं कि हमने कैसा रिएक्शन दिया, उसने कैसा रिएक्शन दिया। तो जब आप कोई भी इवेंट हो रहा है, जैसे अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप मेरा रिएक्शन देख रहे हैं, मैं आप लोगों का रिएक्शन देख रहा हूँ, कोई नॉड कर रहा है, कोई नॉड नहीं कर रहा है, कोई मेरे पिछले थॉट के बारे में सोच रहा है, वो इस थॉट को कनेक्ट ही नहीं कर पा रहा है। आई कैन रीड द माइंड, ठीक है, उनके चेहरे बता देते हैं कि कौन मेरे साथ है, कौन अभी पिछले वाले में है, कोई कौन बिल्कुल ही इस कमरे में नहीं है। ठीक है, मैं प्रोफेसर नहीं हूँ, लेकिन बाकी लोग प्रोफेसर तो हर बार जानते होंगे, क्लास में पढ़ाते हुए जान जाते होंगे कौन सोच रहा है, किसका दिमाग इसमें लगा हुआ है कि मैं मोबाइल निकाल लूँ, देख लूँ एक बार, व्हाट्सएप चेक कर लूँ टाइप। तो ये यदि जो सोशल इंटरेक्शन है, ये सोशल इंटरेक्शन से आपने पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि सामने वाले के रिएक्शंस पर आप देखते हो, यदि आपने कहा और सामने वाले ने मुस्कुराया, जैसे भैया मुस्कुरा रहे हैं तो मेरे को लग रहा है कि हाँ ये समझ रहे हैं, अभी मेरे को ऐसा समझ रहा हूँ मैं कि ये समझ रहे हैं, अभी मेरे को नहीं पता कितना समझ रहे हैं, लेकिन मैं इसमें खुश हूँ कि हाँ ये समझ रहे हैं। ठीक है, तो इसके आधार पर मैं स्माइल कर रहा हूँ, तो ये जो हमारा सोशल इंटरेक्शन है इसके आधार पर ही आप उनका रिएक्शन, फिर मेरा रिएक्शन, फिर मेरे रिएक्शन पर उनका रिएक्शन, इससे ही सीरीज ऑफ इंटरेक्शन, सीरीज ऑफ रिएक्शन से ही आपकी कन्वर्सेशन बनती है, उसी से आपके रिलेशनशिप बनते हैं। अब आपने कहा, सामने वाला ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, आप फिर कह रहे हो, आप समझो ना कि वो व्यक्ति क्या चाहता है। सबसे ज़्यादा मैं इस पर फोकस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि बचपन से लेकर आज तक और आगे वाले जितना जीवन जिसके हाथ में है, सभी को हर दिन किसी न किसी से इंटरेक्शन करना पड़ता है। इनफैक्ट सुबह से लेकर रात तक हम इंटरेक्ट ही करते हैं, कभी मम्मी पापा से, कभी स्टाफ से, कभी किसी से। लेकिन यदि आपने इंटरेक्शन की साइकोलॉजी समझ ली तो आपका झगड़ा नहीं होगा और आपका मूड भी खराब नहीं होगा। अगर आपको लगता है सामने वाला रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है तो उसको कुछ ब्लंटली कहने से अच्छा है कि आप ही चले जाएं वहाँ से। और ऐसा तो होता नहीं कि हर दिन आप नए लोगों से बहुत मिलते हो, हमारे जॉब में ऐसा होता है कि हम हर दिन बहुत सारे नए लोगों से मिलते हैं, कोई कॉमन मैन आ रहा है, कोई कुछ है। आपके सेट ऑफ लोग हैं, एक दिन में हो सकता है 50 लोगों से मिलते हो जिसमें से 40 लोग आपके फिक्स हैं, ये तो बस वाले भैया हैं, ये कॉलेज वाले प्रोफेसर हैं, ये से 10 लोग ऐसे हैं जो आपको रैंडमली टकरा जाते हैं। तो आप 40 लोगों का तो इंटरेक्शन मैप कर ही सकते हो ना कि इसको क्या अच्छा लगता है। अगर आपको पता है आपके पापा को घर में क्या अच्छा नहीं लगता है तो उनके आने से पहले जो करना करो उनके आने के बाद वो मत करो, एटलीस्ट घर में शांति रहेगी। यही फिलॉसफी सब फॉलो करते हैं, उसी फिलॉसफी को हर जगह क्यों नहीं फॉलो करना कि भाई हर एक व्यक्ति की इंटरेक्शन साइकोलॉजी आप समझ लीजिए कि उसको किस चीज़ से क्या प्रॉब्लम है और कैसे उसको आपको अपनी लाइफ को कैसे मैनेज करना है, कैसे उसको क्या रिएक्शन देना, क्या रिएक्शन नहीं देना, किस बात पर रिएक्शन देना, किस बात पर। यदि आपने ये कर लिया तो आपके दिमाग का बहुत बहुत सा एक मेंटल स्पेस खाली हो जाएगा और फिर उसको आप पढ़ाई में लगा सकते हैं, क्योंकि सारी कहानी दिमाग हम लोगों का इतना सा ही है, उसमें भी हम लोग बहुत कम यूज़ करते हैं। उसमें भी अगर हम लोगों ने जो इतना सा स्पेस है उसमें हम लोगों ने सोशल मीडिया भी रख लिया, उसमें हमने इस तरीके के इश्यूज़ भी रख लिए, तब तो फिर हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा
कि हम अपने दिमाग का जो कंस्ट्रक्टिव पार्ट है उसको हम अपनी पढ़ाई में लगा सकें। तो इसलिए किताबें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। किताबें पढ़ना क्यों ज़रूरी है? इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि आपके दिमाग को एक कंस्ट्रक्टिव, देखो जैसे इन्होंने हमको समझ लिया कि हमको पानी की ज़रूरत है, ठीक है, तो हम इनसे खुश हो रहे हैं कि देखो भाई इन्होंने सही समय पर हमको पानी पिला दिया, ठीक है, और इन्होंने लगता है पता कहीं से हमारे बारे में इन्फॉर्मेशन निकाल ली कि हम एक साथ दो ग्लास पानी पीते हैं। मेरे ऑफिस में भी सब दो ग्लास ही लेके आते हैं क्योंकि मैं थोड़ी थोड़ी देर में पीता रहता हूँ। तो मेरा ये कहना है कि आप जितना अच्छा, आज का ज़माना वैसे भी डेटा का ज़माना है, हर चीज़ का डेटा इकट्ठा होता है, आप गूगल पे कुछ भी सर्च करिए, विद इन नेक्स्ट फ्यू मिनट्स आप फेसबुक खोलिए उसी के एड्स आने लगेंगे आपको। एवरीथिंग इज़ बीइंग स्टोर्ड, सब कुछ आपका मैप हो रहा है। तो आप जब सबको इकट्ठा करा डेटा तो आप अपने बारे में अपना डेटा क्यों नहीं इकट्ठा कर रहे हैं? वो तो आपका अपना डेटा है ना, अपने बारे में समझिए। इसी तरीके की एनालिसिस आपको अपनी पढ़ाई में करनी है कि भाई किस सब्जेक्ट में मैं किस पार्ट में मैं कमज़ोर हूँ। डॉक्टर्स भी तो ऐसे ही काम करते हैं, जाओगे तो सबसे पहले आपका टेस्ट करेंगे, टेस्ट करने के बाद देखेंगे कौन सा पार्ट खराब है और क्या पार्ट बड़ा हुआ है, फिर उसी के हिसाब से उसका ट्रीटमेंट देते हैं। आप भी यही करिए, हर सब्जेक्ट का जो है आप ECG कर लीजिए, उसका ब्लड रिपोर्ट निकाल लीजिए हर सब्जेक्ट की, फिर आपको पता चल जाएगा कि कहाँ आप कमज़ोर हैं कहाँ अच्छे हैं। जहाँ अच्छे हैं उसको अच्छा चलाते रहिए, जहाँ गड़बड़ है उस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिए। ज़्यादा ध्यान देने का तरीका क्या है कि आप उसको डिमिस्टिफाई करिए कि उसमें ऐसी क्या पार्ट है जो मेरे को समझ नहीं आता है। टेक हेल्प फ्रॉम द प्रोफेसर्स, मदद मांगने में तो कभी भी चाहे वो आपके मित्र हों, चाहे कलीग हों, चाहे सीनियर्स हों, चाहे प्रोफेसर्स हों, आप ज़रूर मदद मांगिए जा करके, क्योंकि यही उम्र है जहाँ आप मांग सकते हैं। अभी आपसे कोई कुछ मांग नहीं रहा है, इसके बाद जब आप कहीं पहुँच जाएंगे तो लोग आपसे मांगेंगे, आपसे एक्सपेक्टेशन होगी ना घर परिवार की। इनफैक्ट आपकी अपनी भी एक्सपेक्टेशन होगी खुद से कि मुझे कब तक पढ़ते रहूँगा, मैं तैयारी करता, मतलब मैं कब तक तैयारी करता रहूँगा, अनंत काल तक तैयारी करता रहूँगा क्या, 4 साल हो गए मेरे को। तो ऐसे थॉट्स बहुत परेशान करते थे कि भाई मेरे सारे फ्रेंड्स PhD करने निकल गए, कुछ तो प्रोफेसर भी बन गए थे और मैं तैयारी कर रहा हूँ, तो कितना अजीब लगता था कि यार मैं तो वहीं रह गया 2014 में जहाँ शुरू किया वहीं खड़ा हूँ, और मेरे फ्रेंड्स तो 2018 तक आते आते प्रोफेसर भी बन गए या PhD करके वो पोस्ट डॉक करने चले गए। तो ये थॉट्स बहुत डिस्टर्बिंग थॉट्स थे। इन्हीं थॉट्स से कहीं ना कहीं मुझे मजबूर होना पड़ा कि हाउ टू काउंटर दीज थॉट्स। तो इस तरीके से आपको, हाँ, एक आखिरी पॉइंट जो मैं कह रहा था वो थोड़ा डिस्टर्ब हो गया, बुक्स जरूर पढ़ना चाहिए, जो भी अच्छा लगे आपको, और पढ़ते पढ़ते ही आपको समझ आएगा कि आपका इंटरेस्ट किस में है। जब मैं तैयारी करता था उस टाइम पर, चूँकि अकेले रहते थे तो आप 24 घंटे पढ़ाई नहीं कर सकते, तो अब दिमाग तो दिमाग है, अगर मैंने पढ़ाई बंद कर दी कहीं भी जा रहा हूँ तो दिमाग में वही प्रॉब्लम्स आ रही है, पता नहीं कब होगा, कब तक पढ़ना पड़ेगा, क्या करूँगा, सब मेरे को ही पूछते रहते हैं इस टाइप का। तो फिर आई स्टार्टेड यूजिंग द नॉवेल्स, तो मैंने हिंदी के नॉवेल्स सारे पढ़े एक तरफ से, प्रेमचंद, गोदान, गबन, निर्मला, सब की कहीं ना कहीं दिमाग को एक पॉजिटिवली इंगेज रखने की बात थी। पढ़ने से इंटरेस्ट आया, इंटरेस्ट आने के बाद इंटरेस्ट लूज़ हो गया कि अब ये वाला तो जॉनर कम्प्लीट हो गया है, नाउ मूव टू नेक्स्ट, तो कुछ नया ट्राई किया जाए। फिर आई स्टार्टेड रीडिंग समथिंग न्यू। अभी आजकल मैं कभी कुछ नहीं पढ़ पाता हूँ, समय नहीं मिलता, लेकिन जब मिलता है तो थोड़ा साइकोलॉजी पढ़ता हूँ मैं अभी भी। थिंकिंग फास्ट एंड स्लो इट इज़ वेरी गुड बुक, काफ़ी मोटी किताब है, लेकिन धीमे धीमे आप पढ़िए तो आपको समझ आएगा कि कैसे हमारा दिमाग काम करता है, कैसे प्राइमिंग इफेक्ट क्या है। आज सुबह सुबह कोई आपको, कोई कभी कभी होता है ना आपके साथ कि सुबह सुबह आपने कोई गाना सुन लिया, कोई भजन सुन लिया, पूरे दिन आप उसी को करते रहते हैं ना, होता है सभी के साथ होता है। तो वो क्यों होता है? क्योंकि प्राइमिंग इफेक्ट होता है, एक बार वो सुबह सुबह आ गया तो फिर वो टेम्परेरी सबकॉन्शियस माइंड में चला जाता है और वो चलता रहता है। इसी तरीके से इंट्रैक्शन है, मान लीजिए आप एक्स व्यक्ति से मिलने जा रहे हैं और आप मेरे, उससे मिलने से पहले आप मेरे पास आए और आपने बताया कि सर मैं वहाँ जा रहा हूँ एक्स पर्सन से मिलने जा रहा हूँ, और मैंने कह दिया कि यार वो तो व्यक्ति बहुत बेकार है, देखना आपसे कायदे से बात नहीं करेगा। अभी मैंने आपको एक पहले ही एक प्राइमिंग इफेक्ट दे दिया, पहले ही एक इमेज दे दी, और आप जो है उसी नोटेशन से चले गए। हो सकता है मेरा और उसका इंट्रैक्शन अच्छा ना रहा हो, पर आपके साथ ऐसा हो ये ज़रूरी नहीं है। दिस इज़ कॉल्ड प्राइमिंग इफेक्ट। ऐसे बहुत सारी चीज़ें उस पर डिस्कस की गई हैं। तो हमारा ये कहना है कि बुक्स पढ़िए और मोबाइल को अपना दोस्त, मतलब सेकेंडरी दोस्त बनाइए, प्राइमरी दोस्त पेन पेपर और बुक्स को बनाइए।
प्लानिंग करिए। अगर मैं पूरी चीज़ को समराइज़ करूँ तो यही है, सबसे पहले तो अपने बारे में जानिए। तो किसने कहा था नो दाई सेल्फ, किसी ने कहा था, अरिस्टोटल भगवान जाने किसने कहा था, मैं भूल गया, लेकिन क्रक्स मुझे याद है कि आपको अपने बारे में पता होना चाहिए। अभी मेरे को इतना हो गया कि मेरे को पता है कि कैसे मेरे को खुद को मैनेज करना है, किस सिचुएशन में मुझे अपना कंट्रोल कितना लूज करना है, कहाँ नहीं करना है। ऐसी सारी सिचुएशंस आप समझ लीजिए, एनालाइज कर लीजिए, अपनी ड्रीम को एनालाइज कर लीजिए, क्या वो ड्रीम फिजिबल है। अगर वो ड्रीम अभी फिजिबल नहीं है तो सेकेंडरी ड्रीम देख लीजिए कि अभी मुझे सेकेंडरी टारगेट क्या है, कि मैं पहले ये करूँगा फिर मैं ये करूँगा। तो इस तरीके की पूरी एनालिसिस कर लीजिए। और क्रक्स यही है कि जितना आप प्लानिंग से काम करेंगे, ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आप एकदम रेजिमेंटेड हो जाइए कि सुबह 6 बजे और एकदम उठ गए और रात के 12 बजे तक कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। देयर शुड बी सम स्पेस फॉर योर ओन टाइम जिसमें आप कुछ मत करिए, रिलैक्स करिए। और दैट इज़ द बेस्ट टाइम जब आप इंट्रोस्पेक्शन करते हैं। जब आप कुर्सी पर बैठते हैं तब आप इंट्रोस्पेक्शन करें कोई गारंटी नहीं है कि हाँ ठीक है शाम को मैं 5 से 6 ऐसे आपने आज गए और शेड्यूल बना लिया, शाम को 5 से 6 मैं इंट्रोस्पेक्शन करूँगा, ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा कुछ फिक्स नहीं है कि एकदम शाम को 5 बजते ही आपका दिमाग चालू हो जाएगा इंट्रोस्पेक्शन के लिए। इट्स अ कंटिन्यूस प्रोसेस, बट ये है कि आपको स्टार्ट करना पड़ेगा, सोचना शुरू करना पड़ेगा। आपका दिमाग बहुत स्मार्ट है, वो तत्काल उसको अपनी हैबिट में ले आएगा और इन एवरी सिचुएशन वो करता रहेगा, एनालाइज करता रहेगा, डेटा इकट्ठा करता रहेगा। और वेन यू विल बी फ्री वो ऑटोमेटिक आपको फेस कर देगा कि देखिए सवेरे ये हुआ था, यहाँ पर आप गलत थे, ये आपका सही रहा, इसको आपने अच्छा मैनेज किया। उसको आप नोट डाउन कर लीजिए कि वॉट एवर गुड यू हैव डन, क्या गलतियाँ हुई। जब आप ये सब करने लगेंगे तो आपकी लाइफ में काफ़ी चीज़ें आसान हो जाएंगी, रिलेशनशिप थोड़े से स्मूथ हो जाएंगे, लाइफ मैनेजमेंट थोड़ा आसान हो जाएगा, क्योंकि इसके बारे में कोई पढ़ाता नहीं है, ये हम लोगों को खुद सीखना पड़ता है। सीखेंगे कैसे, कोई आपको मैं आपका ध्यान आकर्षित कर सकता हूँ आज इस लेक्चर के माध्यम से, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे आपको शुरू करना पड़ेगा, और शुरू आज ही से करेंगे तो अच्छा लगेगा, वरना आज अगर नहीं किया तो फिर कल ही होगा कि जब कल नहीं किया था तो कल कर लेता हूँ, तो ऐसे ही चलता रहेगा। तो मैं एक बार आप सभी लोगों को शुभकामनाएं देता हूँ, अच्छे से पढ़ाई करिए और अपने बारे में ध्यान दीजिए, अपने आस पड़ोस एक पॉजिटिवली फैलाइए। एक आखिरी बात, जब मैं इंटरव्यू देने जाता था तो मैं बहुत नर्वस हो जाता था, तो वहाँ पर एक प्रोफेसर, मैंने कई कोचिंग में इंटरव्यू दिए, मॉक इंटरव्यू दिए, तो वहाँ किसी प्रोफेसर साहब ने कहा कि ऐसा है कि आप जो है जब भी आपको कुछ समझ में ना आए तो आप मुस्कुरा दिया करिए। उन्होंने कहा कि स्माइल और कर्व ऑन अ फेस कैन मेक्स मैनी थिंग स्ट्रेट, तो साइलेंस एंड स्माइल आर द बेस्ट आंसर। नहीं आता है तो भैया सॉरी बोल दिया, आता है तो स्माइल कर दिया। पब्लिक में भी जब लोग आते हैं ना और आप हंस के बात करते हो ना, तो लोग आपसे, आपने ठीक है आपने कह दिया साहब ये दिस इज़ रॉन्ग आई कांट हेल्प यू, बट एटलीस्ट आपने वो चीज़ ऐसे कह दी कि सामने वाले का ठीक है साहब उनकी मजबूरी रही होगी, लेकिन उन्होंने बात तो ऐसे कही थी कि हाँ सब अच्छे से बात की थी। तो यदि आप ऐसे व्यक्तित्व के साथ रहेंगे तो थोड़ी चीज़ें आसान हो जाएंगी, आसपास सब हंसते मुस्कुराते रहेंगे। अगर किसी दिन आप नहीं हंस रहे होंगे तो 10 लोग आपसे पूछेंगे सर क्या हो गया आज, कुछ मूड ठीक नहीं है आपका, कोई बात हो गई, कोई दिक्कत है, तबीयत ठीक नहीं है। तो आप ऐसे हो जाएंगे कि सब आपको मतलब चाहेंगे कि सर आप स्माइल करते रहिए। तो यही मेरा कहना है, ऐसे हंसते मुस्कुराते रहिए, पढ़ाई करते रहिए, प्रोफेसर्स की मदद लीजिए और अपने मन को जानिए। थैंक यू सर, थैंक यू ऑल। Thank you, sir, for your valuable words and administrative experiences with us. Your words of encouragement will always spur us into untiring productive actions. Sir, we can't put it in words how grateful we are to have someone like you share valuable time with us. We have learned a lot from you today, but we do believe there is a lot more that we will continue to learn. So we do have a set of questions prepared for you by students of a college. May I please present them to you?
Jessica start. First, I would request Aishi Gupta to present the question. पब्लिक इंटरेक्शन अगर आप लोगों से मिल रहे हैं और उनकी समस्याएं मदद जिनकी मदद कर पा रहे हैं उनकी कर रहे हैं, जिनकी नहीं कर पा रहे हैं उनको आप इस सेटिस्फेक्शन के साथ भेज रहे हैं कि ये हमारी प्रॉब्लम है, यही सबसे अच्छा मतलब जो मुझे लगता है। बाकी जो सारी चीज़ें बहुत टेम्परेरी हैं, चाहे वो आपका पोस्ट हो, चाहे वो आपकी गाड़ी हो, चाहे वो घर हो, एवरीथिंग इज़ टेम्पोरल, बट दिस इज़ वॉट जो परमानेंट है। कि मेरे को अभी भी याद है कि हाँ भाई लोग याद नहीं है, नाम याद नहीं है, बट ये है कि हाँ भाई मैं सेटिस्फाई रहा, वो चीज़ सबसे ज़्यादा अच्छा है। यही तो है, मतलब आपको अपने आप को जानी बैठ जाए प्लीज़ मैडम, आप अपने आप को जानेंगे तो आपको पता जाए। मेरे को लगता है कि मैं जहाँ पर हूँ मुझे 6 घंटे पढ़ने की ज़रूरत है तो मैं 6 घंटे पढ़ूंगा, जिसको लगता है कि उसे 10 घंटे की ज़रूरत है, वो ज़रूरतें पता कैसे चलेंगी जब आप एनालिसिस कर लोगे। भाई ठीक है, किसी को लगता है वो एक बार पढ़ता उसे याद हो जाता है, किसी को लगता नहीं यार मेरी मैथ्स कमज़ोर है मुझे मैथ्स पढ़नी है, शुरू में मैंने सोशियोलॉजी सब्जेक्ट लिया मुझे कुछ समझ नहीं आता था, ले तो लिया, तो आई स्टार्टेड रीडिंग अ लॉट, ज़्यादा समय देना पड़ा, कुछ समय बाद मैं कंफर्टेबल हो गया तो समय कम देना पड़ा। तो आप घंटों पे मत जाइए, अपनी तैयारी पे जाइए, अपने फोकस करिए अपने सिलेबस पर, अपने टारगेट पर कि मुझे 100 चैप्टर कंप्लीट करने हैं टोटल, 5 सब्जेक्ट मिला के, वो मेरे कब पूरे हो जाएंगे, वो मेरे 5 घंटे पढ़ने से हो रहे हैं तो 5 घंटे, लेकिन ऑप्टिमम आपको एक दिन में 6 घंटे तो पढ़ना ही पड़ेगा मिनिमम। तो मतलब मुझे नहीं लगता कि इससे कम में कोई भी एग्री करेगा कि साहब मैं 2 घंटे पढ़ के कोई भी एग्जाम निकाल दूंगा, आपको 6 घंटे तो पढ़ना ही पड़ेगा चाहे कोई भी एग्जाम हो। हाउ पढ़ाई कैसे शुरू करनी है, सोचना कैसे शुरू करना है, थिंकिंग लाइक ए आईएएस ऑफिसर। सोच तो देखिए ऐसा है ना मैडम, बड़ा अजीब सा क्वेश्चन है ये, आप जब काम करना शुरू कर देंगे वैसे ही आप हो जाते हैं। अगर मैं प्रोफेसर हूँ तो मेरा जो अपना काम है, आईएएस ऑफिसर कुछ नया नहीं सोचता, वो भी वही सोचता है जो बाकी लोग सोचते हैं। जैसे आप प्रोफेसर साहब हैं तो वो अपना तैयारी करके आएंगे, उनको तैयार हैं पहले से तो वो उस हिसाब से सोचेंगे। आईएएस ऑफिसर क्या भाई, उसके पास जो काम है उसके बारे में सोचेगा, लेकिन एटीट्यूड क्या होना चाहिए आपका भी वही है कि कमज़ोर बच्चे को भी पढ़ाना है और अच्छे बच्चे को भी पढ़ाना है, सबको साथ लेके चलना है, वही अप्रोच हमारी भी है, सबकी मदद करनी है, जो भी आ जाए जिसकी जेन्युइन मदद है उसकी करनी है, जिसका नहीं है तो कोई बात नहीं। तो ये एटीट्यूड है, कैसे शुरू करना है वो तो जैसे आप आ जाएंगे तैयारी करने में आपकी सोच एक दिन में नहीं डेवलप होगी, बट हाँ एक दिन शुरू कर देंगे तो धीरे धीरे डेवलप होना शुरू हो जाएगी। जब आप बहुत सारी स्टडीज़ करोगे, पढ़ाई करोगे, देखोगे तो आपका सोचने का नज़रिया कब बदल गया, आई कांट पिन पॉइंट कि इस डेट को मेरा सोचने का नज़रिया बदल गया, बस तैयारी शुरू की और धीरे धीरे एक पहुँच गए यहाँ तक। ऑन करो आवाज और पास माइक के पास से बोलो। ऐसा है कि प्लीज बैठ जाइए मैम, सिविल सर्विसेज ही क्यों,
सिविल सर्विसेज इसलिए हमने चूज़ किया कि उस हमको ऐसा लगता है और काफ़ी तक हम अपने आप को सही मानते हैं कि इसमें एक बहुत डाइवर्सिटी है। अभी देखिए पिछले 3 सालों में मैंने 3 अलग अलग पोर्टफोलियो हैंडल किए, तो जितना ज़्यादा डाइवर्सिटी है उतना मैन बाय नेचर लव्स डाइवर्सिटी। आपको सुबह दोपहर शाम मतलब जो है मैं एक जैसे ही इन्वायरमेंट में रखूँ तो आप शायद बोर हो जाएंगे। तो मुझे लगा कि मेरी पर्सनालिटी ऐसी है कि कुछ लोग कंफर्टेबल होते हैं, ऐसी बात नहीं है, मुझे लगा कि मेरी पर्सनालिटी ऐसी कि मुझे थोड़ा डाइवर्सिटी चाहिए काम में, इसलिए मैंने इसको चूज़ किया। दूसरा जो हमारा स्फीयर है, जिस जो हमारा कार्य करने का जो प्रभाव क्षेत्र है वो काफ़ी बड़ा होता है कि हम आज हम एक छोटे से सब डिवीज़न में थे, कल हो सकता है हम किसी विभाग के सेक्रेटरी बनेंगे, तो हम ग्राउंड लेवल पे जो समझेंगे उसको हम टॉप लेवल पर जा करके इनकॉर्पोरेट करके नई पॉलिसीज़ बना सकते हैं। तो ये जो डाइवर्सिटी है वो मुझे अट्रैक्ट किया कि मैं, क्योंकि हम एज ए कॉमन मैन बहुत चीज़ों के बारे में कंप्लेन करते हैं, मैं भी कंप्लेन करता हूँ साहब ये सिस्टम ठीक नहीं है, वेबसाइट ठीक काम नहीं कर रही है, तो एज ए हमने भी एज ए SDM एज ए नगर आयुक्त बहुत सारी चीज़ें फेस करी हैं, बहुत सी चीज़ें हमने इम्प्रूव कराई हैं, बहुत सी चीज़ें हमें इम्प्रूव करना है जो हमारे कार्य क्षेत्र में नहीं है। तो आने वाले समय में जब हमारी पोजीशंस उनको इम्प्रूव करने वाली होगी तो हम इम्प्रूव करेंगे। तो यही हमारा मतलब जो इस सर्विस का जो एक मल्टी डायमेंशनल मल्टी लैटिट्यूड अप्रोच है वही मुझे अट्रैक्ट किया, इसलिए मैंने इसको ज्वाइन किया। और तैयारी इसीलिए शुरू की कि उस टाइम पर भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे थे, कभी कोई प्रॉब्लम है, कंप्लेंट सिस्टम ठीक नहीं है, कुछ भी है, तो लगा कि बाहर सिस्टम में बैठ के कंप्लेन करने से चाहिए कि सिस्टम के अंदर आए और हम अपना योगदान करें, सिस्टम को थोड़ा सा इम्प्रूव करें। एक बहुत बड़ा सिस्टम है, हमारा योगदान बहुत छोटा है, लेकिन वो बहुत छोटे छोटे योगदान से मिल करके ही बहुत बड़ा सिस्टम बना। बहुत सारे छोटे छोटे मशीनरी पार्ट से मिलकर एक गाड़ी बनती है, तो हम उसी मशीनरी पार्ट का एक बहुत छोटा सा एक पुर्जा है, एक बहुत छोटी सी मशीनरी है, लेकिन क्यों ना हम वो मशीनरी बने। हाँ प्लीज। ऐसा है कि आप कुछ भी करेंगे तो हर व्यक्ति तो खुश नहीं होगा, ठीक है। अभी मैंने अपने ऑफिस में अटेंडेंस सिस्टम किया है तो उससे सारे लोग तो खुश नहीं होंगे, लोग क्रिटिसाइज करेंगे कि भाई इन्होंने ऐसा क्यों कर दिया। या मैंने अपने ऑफिस में बहुत से सिस्टम बनाए कि भाई आपको टाइम पर आना है, फाइल ऐसे प्रस्तुत करनी है, ऐसे आपको नोट बनाना है, या एज ए SDM मैंने कुछ निर्णय लिए, किसी का कहा भाई कि तुम्हारी ये लैंड नहीं है, आपका हक नहीं बनता, तो देयर विल बी सम पर्सन जो इसकी क्रिटिसिज्म करेगा, मेरी बुराई भी करेगा कि साहब इन्होंने गलत कर दिया, इन्होंने ये पॉइंट नहीं देखा, बट एट द एंड ऑफ द डे आई एम सेटिस्फाइड, क्योंकि जो भी मैंने किया वो एज पर द रूल किया, मैंने किसी से कोई गलत काम करने को नहीं कहा। और आपके पास आप सुबह से लेकर शाम तक सैकड़ों निर्णय लेते हैं, सुबह से लेकर शाम तक, और सभी निर्णय सही हों ये ज़रूरी नहीं है, सभी निर्णय से सभी लोग खुश हों ये भी ज़रूरी नहीं है, पर आप तो वही निर्णय लेते हो ना जिसमें कोई लॉ वायलेट ना होता हो और जिसमें आपका भला हो या सामने वाले का भला हो। तो हमने वही काम किया, हमारे पास तो निर्णय आएगा इधर दिस वाला गिलास और दैट वाला गिलास, तो हमें तो एक ही चूज़ करना है, तो हम देखेंगे कि भाई फैक्ट्स क्या है। आप तो एज ए लॉयर आप यही करोगे ना, हो सकता है आप कल को जज बन जाएं, आपके सामने दोनों पार्टीज अपने अपने केस को पुटअप कर रखेंगी, अपने अपने जिरह करेंगी, पैरवी करेंगे, लेकिन आप तो एक ही निर्णय लोगे, दूसरी पार्टी हमेशा नाराज होगी, हो सकता है अपील में जाए, या हो सकता है अपील में ना जाए लेकिन आपकी बुराई करे, बट आपको तो वही करना है जो सही है, आपको जो सही लगा वो किया। अभी किसी को अपील में जाएंगे तो ठीक है, वहाँ पर जो फैक्ट रखेंगे तो उस हिसाब से निर्णय होगा। तो आपको ये देखना है कि क्या आपने जो किया वो सही था, क्या उससे किसी को अनड्यू बेनिफिट या अनड्यू लॉस तो नहीं हुआ है, जो किया एज पर द रूल किया तो फिर कोई दिक्कत नहीं। क्रिटिसिज्म तो वैसे भी होनी, आप कुछ मत करिए, मैंने कहा ना आपको मैं 7 दिन के लिए बंद कर देता हूँ, तब भी लोग बाहर कहेंगे कि देखो कैसे हैं, घर में रह रहे हैं, आराम कर रहे हैं, कोई काम ही नहीं कर रहे हैं, तो कुछ मत करिए तब भी, मतलब नो वर्क नो एरर, लेकिन स्टिल देर इज ए क्रिटिसिज्म। आप काम मत करिए कोई एरर भी नहीं होगी, लेकिन क्रिटिसिज्म तब भी होगी। Thank you, sir, for your impeccable answer. Now I request the man with the genial word of hand and
Everyone, now I have